हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल न्यू टेक एंड फन। आज अनबॉक्स करते हैं वीवो V7 प्लस को। यह है वीवो V7 प्लस 24 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा फुल व्यू डिस्प्ले के साथ। यह है 24 मेगापिक्सल फ्रंट, ये फुल व्यू डिस्प्ले। ये 4GB रैम 64GB इंटरनल और ये 16 मेगापिक्सल बैक और ये मेड इन इंडिया है। और ये हेडफोन्स सैमसंग जैसे ही हेडफोन्स हैं इसके, वीवो। सिम ट्रे इसमें डबल सिम और एक SD कार्ड, 2 सिम और एक SD कार्ड बैठता है इसमें। चलिए अब इसको स्टार्ट करते हैं। Watching this video, likes and share